अरे वाह, ये क्या बना रहे हो शेफ? ये चिकन 65 है। इसके मैरिनेशन में क्या क्या जाता है? इसके मैरिनेशन में जाता है जैसे कि हमारा जिंजर गार्लिक पेस्ट जाता है, जीरा पाउडर जाता है, और कश्मीरी चिली पाउडर जाता है, रेड चिली पाउडर जाता है, एंड ब्लैक पेपर पाउडर जाता है, करी लीफ जाता है हमारा, धनिया पाउडर भी जाता है इसमें, और थोड़ा से राइस फ्लावर और कॉर्नफ्लावर दोनों मिक्स होकर जाता है, और एक क्रिस्पी फ्राई होता है साउथ इंडियन हमारा स्टार्टर है चिकन 65 साउथ वाह, इंडियन लिविंग स्टार्टर। डिलीशियस शेफ, वेरी